बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ्रेंड्स, आज एक और बड़ा ही ज़बरदस्त सा केस आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। ये एलर्जिक रिनाइटिस का केस है, जिसमें एलर्जी हो जाती है किसी भी वजह से और मरीज़ जो है उसको छींकें होती हैं और नाक से पानी आना और इस तरह की जो कंडीशन होती है ना, फ्लू टाइप, वो बन जाती है। ये पेशेंट जो है एक 25-26 साल की उम्र का लड़का है और इसका जो काम है वो कोई इतना ख़ास नहीं है, मतलब ये फ़ारिग ही रहता है अक्सर, लेकिन थोड़ा बहुत इससे घर के कामों में हाथ बात जो है ना वो बटाना पड़ता है कि मवेशी पालते हैं ना, और मवेशियों को चारा डालना और इस तरह के जो काम है उसमें ये थोड़ा बहुत हाथ बटाता है। चारा डालने के दौरान एक कंडीशन बनती है कि जब ये गाय भैंसों को भूसा डालते हैं तो जैसे ही ये भूसे में हाथ डालता है तो उसकी जो डस्ट होती है ना, उसके डस्ट के इनहेल होने के फ़ौरन बाद इसे छींकें आनी शुरू हो जाती हैं और सुबह के वक्त भी इसे छींकों के अटैक आते हैं और बड़ी परेशानी होती है। तो ये एंटी एलर्जी ले लेता है और उससे अपना जो काम है वो चला लेता है, लेकिन मुस्तकिल तौर पर ये ठीक नहीं हो रहा। जब ये मेरे पास आता है तो उस वक्त उसकी एलर्जी अरूज पे होती है और बड़ा ही परेशान और दिल बर्दाश्त सी कंडीशन में मेरे पास आता है। कहता है, डॉक्टर साहब मुझे ना इन छींकों ने ज़लील कर दिया है, इन छींकों ने तंग कर दिया है, आप तो बहुत ही परेशान करके रख दिया है, इसका कुछ हल करो, इसका कुछ इलाज करो। तो मैंने थोड़ी डिटेल ली और डिटेल लेने के बाद मैंने पूछा कि मुझे सिर्फ इतना बता दें कि ये छींकों जो हैं ये किस एक वजह से बढ़ती हैं, यानी छींकें बढ़ने की वजह कौन सी है जो आपको एग्जैक्ट मालूम हो। तो उसने कहा, डॉक्टर साहब जब भी मैं धूल मिट्टी या डस्ट में या इस तरह की जो चीज़ें हैं उनमें हाथ डालता हूँ तो फिर तो ये फ़ौरन शुरू हो जाती है। इसके अलावा बाकी इन्होंने मुझे तंग बहुत किया हुआ है, मैं बहुत तंग आ गया हूँ इन छींकों से। तो इस पेशेंट की यही स्टेट है और इसी स्टेट को लेकर मैंने इस पेशेंट को एक रेमेडी जो है वो 200 पोटेंसी में प्रिस्क्राइब की है और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इसकी जो एलर्जी है ये ख़त्म होती गई और ये पेशेंट जो है अब तकरीबन 4-5 साल हो गए हैं, बिल्कुल एलर्जी फ्री हो गया है। अब हम इस केस को एनालाइज़ करते हैं कि पेशेंट को मैंने क्या रेमेडी दी और केस की एनालिसिस क्या है। पेशेंट जब मेरे पास आता है तो कहता है कि डॉक्टर साहब मुझे इस छींकों ने या इस एलर्जी ने तंग करके रख दिया है, मैं बहुत तंग आ गया हूँ इस चीज़ से, इसका कुछ हल करो, इसकी कुछ दवा दो, आपके पास कुछ ऐसी दवा है ना तो इसका कुछ हल करो। मैं वो गोली लेता हूँ लेकिन उससे फ़र्क नहीं है, आपके पास अगर कुछ है तो मुझे दे दो। इन्होंने मुझे तंग कर दिया है, मुझे ज़लील कर दिया है, मुझे परेशान करके रख दिया है। तो ये है डिल्यूजन, टॉर्मेंटेड ही इज़, कि वो परेशान हो चुका है, वो बहुत ज़्यादा परेशानी में है, बहुत ज़्यादा दुखी कंडीशन में है, उसको टार्चर किया गया है। दूसरा जो यहाँ पे मैंने रूब्रिक लिया है वो उसकी एक एग्जैक्ट एग्रावेटिंग पॉइंट है या एग्रावेटिंग फैक्टर है कि जब भी वो डस्ट में जाता है, जब भी धूल मिट्टी में जाता है और ख़ास तौर पर जो बारीक डस्ट होती है जैसे कि भूसे में डस्ट होती है, उससे जब भी इंटरेक्ट होता है तो उसकी जो कंडीशन है ना ये बढ़ जाती है, उससे तकलीफ़ शुरू हो जाती है। तो इन दो रूब्रिक्स को क्लिप करने के बाद एक रेमेडी जो सामने आती है वो है लाइसिनम, जिसका दूसरा नाम है हाइड्रोफोबिनम। तो इस पेशेंट को हाइड्रोफोबिनम जो है ये 200 पोटेंसी में प्रेस्क्राइब की और 200 पोटेंसी के 2 डोजेज़ के बाद इसके जो अटैक्स हैं वो आहिस्ता आहिस्ता कम होने शुरू हो गए और पेशेंट जो है मुकम्मल तौर पर एलर्जी फ्री हो गया। देखने में तो ये एक अजूबा सा लगता है, हमारे लिए तो ये एक अजूबा है कि एक अननोन सी रेमेडी, एक अननोन सी दवा जो छींकों के लिए कभी इस्तेमाल ही नहीं की गई और ना ही कोई इसको इस्तेमाल करता है, उसने किस तरह अपनी जो एक करैक्टरिस्टिक स्टेट थी उस स्टेट की बुनियाद पे पेशेंट को कितना जल्दी जो है वो रिलीफ़ दिया और कितना मुस्तकिल रिलीफ़ दिया। अगर अंदाज़ा लगाएं तो 4 साल से अगर वो मरीज़ होता और वो एंटी एलर्जी टैबलेट खा रहा होता तो उसका बजट कहाँ पे चला जाता। तो इस तरह की अंडरस्टैंडिंग के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।